हाँ, तो ये बोलते हैं जब हम फ्लाइट में बैठे होते हैं और खाने के लिए कुछ बोला जाता है वहां से, वो मतलब कोई लेडी होगी, कोई मतलब ये होंगे जो सर्व कर रहे होंगे, तो हम उनको बताएंगे कि हम सुन नहीं पाते, बोल नहीं पाते, तो वो हमारी बात मानते नहीं और वहां से चले जाते हैं। हमें वैसे रिस्पेक्ट नहीं दी जाती है, कोई किसी को बोले कि हमें वहां जाना है तो हमारी बात इग्नोर करके चले जाते हैं। तो वो इन चीजों के लिए बहुत ही मतलब इनको अपनी जगह लगता है कि हमें वैसा रिस्पेक्ट नहीं देते हैं हर जगह। लोगों ने बहुत बार ट्रैवल भी किया, इनके साथ ऐसा हुआ भी है, तो प्लीज आप उस चीज की तरह मतलब थैंक यू। हाँ, ये चाहते हैं अगर नॉर्मल बंदा भी है वो भी सीखे साइन लैंग्वेज, जब हर एक के पास डिसेबिलिटी है, हर एक का सोल्यूशन निकाल सकते हैं, तो इनका तो जरूरी है ना। यहाँ पे गवर्नमेंट है, हर टाइम हमें यही बोला जाता है कि हमारे साथ इंसाफ होगा, हमारे लिए ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन आज तक तो ऐसा कुछ भी नहीं किया गया है। तो इसीलिए हम चाहते हैं कि आप ऐसा करें ताकि ऐसे जो लोग हैं इनके लिए ये अपनी जगह ये सोचे नहीं कि ये डिसेबिलिटी हमारे लिए बहुत ही है। थैंक यू, थैंक यू। And second, we face challenges in communicating with the, who is, speech impaired, who cannot speak. We do face that challenges. So, today we would request Sarji that if anyone can be trained as a translator so that he could, understand the language, what they want to speak, what they want to say, or what we want make the, we want them to make, get understood. So that I would go through like that. So, बाकी जो आपका इशू है बोर्डिंग के रिगार्डिंग या व्हीलचेयर्स के रिगार्डिंग, हमारे पास ऐसी व्हीलचेयर्स हैं कस्टमाइज जो आपको रैंप तक जा सकती हैं, जो आपके एयरक्राफ्ट के अंदर तक जा सकती हैं। वी हैव दैट काइंड ऑफ व्हीलचेयर्स अवेलेबल विद अस। सो अकॉर्डिंगली यू आर लुकिंग आफ्टर द पैसेंजर कि उनको किस चीज़ का रिक्वायर्ड होगा, अकॉर्डिंगली वी डू प्रोवाइड दैट। हाँ, अभी के लिए अर्लियर यू यूज टू मतलब आप आते थे यहाँ पे, एक्सरे था तो आप रिक्वेस्ट करते थे आपको बाहर ही मिल जाता था, बट अभी एक्सरे इज नॉट देयर। So reservation counter is there, there's a staff who informs us कि sir we need a wheelchair outside, there's a passenger. अब थोड़ा सा उसमें delay लग जाता है अगर बाहर भी counter available रहे कि जिसमें हम आपको wheelchair provide मतलब उससे कम time में कर सके, so that would be helpful. So that is okay from my side. I agree with Munasir. I think there is a lot of scope of improvement in regard to this, in terms of infrastructure as well, and in terms of training for whether it's an airline staff or whether it is a staff from any other agency who is working at the airport. So we have to work together in all this. Individually, I don't think that we'll be able to attain any 100% accuracy unless and until we need support of other agencies as well. Now, the major concern that I could understand from all the respective guests is that they want a passage, they want a safe and secure passage, not only at the entry point, but as well as at the departure point, right? So I just want to add here that जो airline staff है, इनका trainings होता है, there is a disability training program that are being conducted on a yearly basis to all the staff, and they are being trained on that. But there are challenges. I agree on this. There are challenges. Like communication barrier is also a big issue. But we have to work. I think my other colleagues will also agree on this. Interpreters की ज़रूरत है, sign language जो convert करें हमें, more and more communication channels हमें open करनी पड़ेगी, so that things become easy for them. We want their work, we want their journey to be as normal as it is for other people. So we are here for that. We are here. We are all ears. We are here to help you. We are taking your suggestions very seriously and we'll try to improve on that. Sir, actually priority in this meeting is regarding the security of the person with disabilities, how they can be given a safe passage and what challenges they face while undergoing the security checkup. But the problem is, if we talk about the airline problems is if we go for a ticket through an agent,
they don't know that they have to be marked with wheelchair passenger, WCHC, WCHR. So they don't know. Sometimes when we use your website, there also we have the same problem that there should be at least a column, are you a passenger with disability, what sort of assistance you need. If we would have... No, I mean little bit explained. If you have certain different needs, what are they? Maybe a woman with disability can write that I need this and this situation to be addressed there. Maybe I need this sign language interpreter there. So things will be much easier. You are very right. We fully agree with you. The thing is, actually, we get very much early information regarding whensoever there is any specially abled person traveling with our airline. So accordingly, we are taking the measures. Like he said that SSR, Special Service Required Comment, is very much there. As you are talking about the agents, the IATA agents who are registered agents, they have to, it is mandatory to put SSR comment along with the this passenger if he needs any assistance. If travel agent is not doing it, so we will not be able to do it. But the thing is, I'm talking about the certified travel agent. They have to do it and they are doing it. As far as our websites are concerned, in website you have all the options available. So you have to put the comment accordingly that what sort of assistance you need at the airport. Like there's no thing doesn't stop over here, but if you are coming as a normal passenger also to us to the airport and you need some assistance, as far as your wheelchair assistance is concerned, it's always available. Only the thing is, it starts from at Srinagar airport. There is a challenge which is not at any other airport, that is our gate number one, drop gate. Why problem hai hamara drop gate pe? Kyunki wahan pe representative nahi hota airlines ka, wo possible bhi nahi hai. Par hamara service jo shuru hota hai wo terminal building se shuru hota hai. यहाँ पर जैसे ही हमारे पास इंटीमेशन आती है टिकटिंग काउंटर पे, हम लोग इमिजिएटली व्हील चेयर भेजते हैं. हाँ, कभी हो सकता है टाइम भी लगे उसके लिए. हम लोगों ने ये ऑलरेडी, हमने रिसेंटली एक मीटिंग की है एबीडी साहब के साथ में, तो हम लोग उस पर वर्कआउट कर रहे हैं कि एक कॉमन पॉइंट हम रखें जहाँ पे व्हील चेयर रेडी रहेंगी इरेस्पेक्टिव ऑफ, जैसे हमारी चार एयरलाइन, दूसरी एयरलाइंस की चार, ऐसे ऐसे करके व्हील चेयर के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा पैसेंजर को. वो ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है, इंशाल्लाह हम लोग उस चीज को इम्प्लीमेंट कर देंगे. बट हाँ, बिगेस्ट चैलेंज जो है हमारे पास वो है ये कम्युनिकेशन का, ट्रांसलेटर्स. उसमें इट इज नॉट पॉसिबल फॉर एयरलाइंस कि हम लोग एक ट्रांसलेटर रखे. उसमें एक कॉमन ट्रांसलेटर इज मोर देन एनफ, एम आई राइट? यस यस. तो एक कॉमन ट्रांसलेटर, उसके लिए हम एपीडी सबको रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर वो ट्रांसलेटर आ जाए तो उसमें ये जो ये वाला स्पेशली एबल्ड वाला पैसेंजर है हमारा जिसको कम्युनिकेशन में इशू है, वो हो जाएगा. बाकी जो आप व्हीलचेयर वगैरह की बात कर रहे हैं, वी फुली एग्री विद यू. उसमें जो पैसेज वगैरह वो एयरलाइंस का कंसर्न ही है, वो मतलब अदर अथॉरिटीज दे हैव टू टेक केयर अबाउट इट. बट एयरलाइंस का जहाँ पे आप लोग बोल रहे हैं, जैसे वी हैव ऑल सॉर्ट ऑफ व्हीलचेयर, इट्स अ रिक्वायरमेंट फॉर एयरलाइंस. इट्स नॉट लाइक एयरलाइन अपना रूल चलाएगी. इसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन है DGCA के. हमारे पास अगर कोई डिसेबल स्पेशली एबल्ड पर्सन आता है, पैसेंजर आता है, हमें उसको अलग काउंटर से, उसको क्यू में हमें खड़ा नहीं करना है. उसके लिए हमें उसका अलग चेक इन करना ही करना है, हो गया एक. दूसरा, उसका एस्कॉर्ट देना है. उसके बाद जहाज में भी उसकी सीटिंग का क्राइटेरिया अलग है, उसको उसी हिसाब से सीटिंग देनी है, और डेस्टिनेशन पे भी उसको उसी हिसाब से सर्विस मिलती है. बट बाकी चीजें जो है, जैसे अब ये कम्युनिकेशन वगैरह का, इसमें हमें बाकी सपोर्ट चाहिए. बाकी जो एयरलाइंस का जो है, एयरलाइंस है सेट रूल्स एंड रेगुलेशंस, ऐसा कुछ नहीं कोई डिविएट करेगा. और बाकी अब जैसे व्हील चेयर्स का बोल रहे हैं, हमारे पास उसी हिसाब से व्हील चेयर्स रखनी पड़ती है. हमारे पास नैरो व्हील चेयर्स, ब्रॉड व्हील चेयर्स, वो एज पर द रिक्वायरमेंट रखनी पड़ती है. लेकिन वो अच्छी नहीं होती है अगर हम देखें तो, मोस्ट ऑफ द टाइम्स. उसके लिए भी मैं आपको ये बोलता हूँ, 2000 अप्रूव्ड व्हील चेयर्स. इट्स नॉट कि एयरलाइंस अपना डिजाइन करेगी, उसके लिए अप्रूवल होता है DGCA का कि हाँ जी ये DGCA अप्रूव करता है कि ये वाला जो डिजाइन है. सपोज कैबिन व्हील चेयर है, कैबिन व्हील चेयर जो है वो फिट होनी चाहिए एयरक्राफ्ट में, वो गैली में जानी चाहिए, उसके लिए डिजाइन बनी होती है. एंड जो आप बोल रहे हैं कि ऑन बोर्ड जब व्हील चेयर पैसेंजर होता है तो कैबिन क्रू जो है उसको थोड़ा सा इशू बन जाता है, वो उसके साथ प्रॉपर कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं. तो इसमें प्रोसेस है हमारी एयरलाइंस का, सपोज अगर कोई व्हील चेयर ट्रेवल करता है
तो इंटीमेशन इन एडवांस जाती है, फ्लाइट निकलने से पहले क्रू को इन्फॉर्मेशन जाती है थ्रू जो हम पेपर्स उनको देते हैं डॉक्यूमेंट्स, तो उससे अपडेट रहता है कि किस सीट नंबर पे कौन सा व्हील चेयर बैठा हुआ है, तो वो अकॉर्डिंगली फिर एक्शन कोर्स ऑफ एक्शन करते हैं फ्लाइट में। और हमारे ड्राइव की बड़ा हमारे स्टाफ ऐसे होते हैं जो प्रॉपर ट्रेंड होते हैं PRM. ये ट्रेनिंग का एक PRM हमारा एक वन डे ट्रेनिंग होती है, हमारे जो नए स्टाफ रिक्रूट होते हैं उनके लिए मतलब लगभग एक महीने की ट्रेनिंग होती है, उसमें मगर एक दिन का पूरा ट्रेनिंग जो होता है PRM का होता है। इसमें भाट साहब ने बेस्ट ऑप्शन बोला कि जिस दिन आप ट्रेनिंग कर रहे हैं उस दिन कम से कम चार टाइप्स ऑफ डिसेबल पर्सन को भी बुलाओ। ट्रेनिंग यहाँ नहीं होती है, अच्छा अगर यहाँ होती है, अगर यहाँ हो जाती है तो उसमें पॉलिसी बनाने में बहुत मजा आ जाएगा कि और हम ये नहीं बोलते हैं कि शिकायत करते हैं कि आप ठीक नहीं हो, हम बोल रहे हैं कि हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि मेरा चैलेंज क्या है और आपकी इसमें आपके हाथ में क्या है जो आप कर सकते हैं एज ए ह्यूमन। आप इस वक्त एक डेजिग्नेशन पे हो, आपका एक मनसब है, आपकी एक ड्यूटी है और हमारी भी ड्यूटी भी है, राइट भी है और उस राइट को मतलब कम से कम हम विद डिग्निटी जाने चाहे। मैंने पहले ही बोला कि कई लोग सफ़र करते हैं ऐसे लक्जरी और हम जैसे लोग आप मान लीजिए हम मुसीबत के लिए ये सफ़र कर रहे हैं। हम आपकी पेन नहीं समझ पाएंगे, हमें लगता है कि हम कर रहे हैं जो हमें रूल्स एंड रेगुलेशंस बताए गए, बट अनटिल एंड अनलेस वी विल नॉट गेट फीडबैक फ्रॉम यू पीपल व्हाट सॉर्ट ऑफ प्रॉब्लम्स यू आर फेसिंग वी कैन नॉट इंप्रूव। तब तक इंसान इंप्रूव ही नहीं करेगा जब तक फीडबैक नहीं मिलेगा। ये फीडबैक के लिए आज ये मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट थी और डेफिनेटली आप हमारे से मतलब एयरलाइंस की तरफ से मैं बता रहा हूँ आपको कि वी विल डेफिनेटली टॉक टू ईच अदर और हम देखेंगे कि और हम किस चीज किस तरीके से हम इस चीज को इंप्रूव कर सकते हैं। थैंक यू सर। बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सिक्योरिटी वो तो सर से हम फिर रिक्वेस्ट करेंगे कि दे शुड मेक इट वेरी मच कंप्लायंट टू द पर्सन विद डिसेबिलिटीज। ये डिसेबल फ्रेंडली एयरपोर्ट होना चाहिए। जब हर कोई कोशिश करता है कि मेरा काम अच्छा हो तो बहुत सारे ऐसे मामलात में भी कंपटीशन होना चाहिए कि माय एयरपोर्ट शुड बी वेरी मच एक्सेसिबल देन अदर 24 एयरपोर्ट्स। आई थिंक दैट इज द concerned. There have been a lot of initiatives being taken by the present director, airport director Saab. Number one, my colleagues have said it, that the wheelchairs, we are providing some extra wheelchairs outside the terminal building, that there are, that the person doesn't have to wait. A special handling person should not wait. At the gate number one, already there are ramp, so that the wheelchair can go easily to the fist. Well, there are the provisions that if somebody is ill or sick and he cannot move out of the car, they frisk it out down them there. They don't ask them to move out. Even the airport director Saab has provided the facility of people who cannot carry the heavy baggages or this. There are porters available at gate number one, so that they can ask them to carry and frisk, get the screen it down. A person should not move out of the car. That is very good. But there are a lot of room of improvements out here. Like what number one, we should have local training at this airport for especially the porters and our loaders also. Well, our staff is very well trained. PRM has been conducted by all airlines. Wheelchairs are there with safety norms. We have got lifts, we have got aero bridges. पहले के ज़माने में होता था, हाँ जी वो मैनुअल बे लगता था, स्टेपलर लगती तो उस बेचारे को उठा के लेते, अब तो एरो ब्रिज एयरक्राफ्ट से अंदर तक जा सकते हैं। फैसिलिटीज़ हैं इम्प्रूव। हाँ, देर आर चैलेंजेस जब कि आयरॉप्स होते हैं, आयरॉप मतलब
बर्फ पड़ती है, फॉग होती है, फ्लाइट कैंसिल होती है, बट उस दौरान भी हर एक एयरलाइन अपने साथ एक एक रेक लोडर, एक कमर्शियल स्टाफ होता है जो कि फैसिलिटेट करते हैं पैसेंजर्स, एंड इट इज मैंडेटरी. एम आई राइट गाइस? इफ आई एम नॉट बीइंग मिस्टेक, बट यस आई वुड रिक्वेस्ट एयरपोर्ट डायरेक्टर साहब आउट हियर, वी शुड हैव एट लीस्ट वंस इन थ्री मंथ ट्रेनिंग टू बी कंडक्टेड बाई ऑल ऑफ यू गाइस. कम, यू आर मोस्ट वेलकम. गिव अस सम टू कपल ऑफ आवर्स, we'll get these loaders, porters, our commercial staff, everyone to get it trained, boss. There's a chance of improvement. We are very open to it, please, and definitely whatever they have asked for it, if you can come in and pitch it. In fact, there's a one agency been here outside that for passenger facilitation outside the terminal building, we charge nominally. They should keep one interrupt na, jo bhi banda hai who will come down, and I don't think so. It is a problem, but whatever you feel like there are chances, please tell us, we'll try to improve. सर जो ये आपने बहुत ही अच्छा कहा, और जब आप बोलते हैं कि गेट नंबर वन पे हमारे लिए मददगार है सपोर्ट, लेकिन हमें पता नहीं है, देयर इज अ कम्युनिकेशन बैरियर, वी डोंट, दे डोंट आइडेंटिफाई अस, वी डोंट आइडेंटिफाई देम. तो एटलीस्ट एक सवाल है मेरा, अगर हम ये डिसेबल्ड पर्सन है, ये टिकट बुक करता है, तो वहां पे हम साइड में लिख नहीं सकते कि ही इज अ डिसेबल्ड, शी इज अ डिसेबल्ड, यू गॉट एन अथॉरिटी आउट हियर, यस, व्हाई नॉट. तो वहां पे जो भी टिकट, वो बात मतलब एक हिसाब से सही है कि अगर ये टिकट बुक कर रहा है तो साइड में एक ये होना चाहिए कि ही इज अ डिसेबल्ड. इसमें कौन सी डिसेबिलिटी है, हियरिंग है, चल नहीं पाता, बोल नहीं पाता, ब्लाइंड. वो माय कलीग हैज सेड राइट, एसएसआर इज देयर, द ट्रैवल एजेंट ऑलरेडी, लेकिन वो ज्यादातर व्हीलचेयर यूजर्स के लिए है, स्पेशल असिस्टेंस, दैट इज देयर, दैट इज ऑलरेडी बीन डन. अब क्या है कि गेट नंबर 1 पे है तो पर्सन डू डजंट नो, बट ही हैज टू स्पीक आउट. Somebody has, a driver will be there. Sir, can I get a wheelchair? He is not able. What that, right now what he does, he comes, sir, can I frisk you out? Don't move out of the car. That has already been there. But you have to spell out. Until unless you don't spell out, how does we come to know that this is there? Sir, adding to your point, as I said, ki there should be sensitization at low level also, as you said, yeah, about that thing. And I very much agree with them. All norms are there with every specific airline. But sensitization and improvisation should be there. Very it's nice. Not keep feeling the pain of a disabled. We should be empathetic and more accessible. So let's look out for the fallouts and how we can move ahead. We are not here for pointing out. No, anything. No, that is what I would. You people are generous, but even no, that always is, there for us. I think, sir, what we should do is that training is the best thing. I mean, Okay, sir. We are representing persons with disabilities. So as Javed sir rightly said, he said there are 21 disabilities. So what about the persons with intellectual disability? Yes, sir, physically we see it. She's raised that issue. I will talk about it in detail later on. She's already raised that issue. And the visually impaired, because we have not seen the textures are not put on the part. Like, so I think the report I'll come to that. The airport director's part in my part, I'll come to that in the end. Okay? But with regard to disabilities which are not visible, no. Ma'am has already raised that and I will address that. Thank as you, to sir. Very lacking of what assistance we need from your end. Because awareness is I'm is very important. I'll come to that in the end. Airlines yeah, yeah. Airlines yeah. Airlines ki taraf se aur kuch? Baki aap ye mat sochiye ki hum your I think equal to us. We are here, we are paid for you people. और हम एयर इंडिया में तो कम से कम मुझे लगता है सब एयरलाइंस में अगर नॉर्मल पैसेंजर के साथ कोई भी मिसहैंडलिंग होती है वी आर बींग अपोलोजाइज, हम तो मानते हैं उनका माफ़ी वफ़ी छोड़ते हैं. फॉर स्पेशली डिसेबल पर्सन के अगर कोई भी एस ओ पीज में कोई भी हो जाती है सीधे सस्पेंशन. आई हैव सीन पीपल सस्पेंड मामूली सी. वी आर हेयर फॉर यू पीपल. एक हिसाब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक अगर स्पेशल हैंडलिंग यूनिट यहाँ बनता है जहाँ हर एक एयरलाइंस की रिप्रेजेंटेशन होगी, दो बंदे होंगे, एक बंदे होंगी, तो 90% ऑफ इनकी जो टर्मिनल के बाहर की प्रॉब्लम्स हैं वो हल होंगी. वो हम बाद में कम्युनिकेट कर सकते हैं, वी कैन गिव देम अवर नंबर, दे कैन कॉल अस इन एडवांस कि जी हमारी तरफ से एक बंदा या मैं जा रहा हूँ, कल आ रहा हूँ, आज मेरे पास सर ये प्रॉब्लम, अकॉर्डिंगली वी कैन एडवांस कर तैयारी कर सकते हैं, या सिक्योरिटी में कोई रिलैक्सेशन वगैरह वो भी हो सकता है. एंड देन लिप्स जो अंदर चलते हैं वो
मोस्टली खराब ही रहेंगे, तो हमें व्हील चेयर ऐसे उठा के ले जाने पड़ेंगे। और व्हील चेयर का जो हालत ख़राब हो जाती है दैट्स द ओनली रीजन, और वो हमेशा रिस्क रहती है, हमेशा कोई व्हील चेयर टूट ना जाए, बंदा गिर जाए नीचे देर लाइट जाए, और एक यूनिट अगर बन जाए तो हमारी आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। जो प्रॉब्लम्स हैं अंदर नहीं है, वी नो द SOPs, आपको भी पता होंगी, हमारा एक बंदा इनके साथ बिल्कुल जहाज तक जाता है, वो उनको नोटिफाई करते हैं कि सेफ क्वेश्चन बताते हैं कि इनके साथ ये प्रॉब्लम ने देखा सी जी का देखा सी, हमारे ब्लाइट्स के साथ डॉग भी जाता है, वो भी उसमें भी कोई वो नहीं है, कुछ रजिस्ट्रेशन कुछ नहीं है। बट जो एयर टर्मिनल के बाहर इनकी प्रॉब्लम है, मैं उनसे अवेयर नहीं था, बट जैसे इन्होंने आज कहा कि मेरी राय थी एयर कैन भी या वो भाई साहब दूसरे हैं, अब इसको आलू ने गेट नंबर 1 पे छोड़ दिया, तो ये स्ट्रेंथ है, ये स्ट्रेंथ। सेकेंडली जो कम्युनिकेशन की है, एक जैसे सरदार साहब ने भी बता दिया कि एक कॉमन सा पर्सन होना चाहिए सब एयरलाइन की तरफ, एक को एक बंदे को रखें जो ये कर सकते हैं, क्योंकि रोज़ नहीं आते हैं, प्रैक्टिस में रहना पड़ता है, एक बंदे को ये लैंग्वेज प्रैक्टिस में रहना पड़ता है। क्या होता है कि अचानक उसकी टांग कभी इधर उधर चली जाती है, वो खुद महसूस नहीं कर सकता है, तो उसके कारण उसको फिजिकल इंजरी के काफ़ी चांसेस होते हैं। जैसे रिसेंटली हमारा एक केस हुआ है गुरदीप सिंह का, हमने बताया आपके साथ क्या प्रॉब्लम है, मुझे आपको कैसे हैंडल करना है। आपने बात सही बोल दी, मैं हमारे तो मैं व्हील चेयर पे पैसेंजर है डिसेबल्ड है सॉरी, तो ये किसी के साथ भी हो सकता है, किस तरह की डिसेबिलिटी है अगर वो आप पहले ही SSR में डाल के रखते हैं, एजेंट को बोलते हैं डाल के रखते हैं ये मेरी स्पेसिफिक प्रॉब्लम है, उस तरीके से हम वी कैन हेल्प यू इन अ बेटर वे। जैसे आप ये स्ट्रेचर की फ्लाइट में उसके लिए एक स्ट्रेचर केस के लिए हमें 72 hours पहले इंटीमेशन चाहिए, उसके लिए एक इंजीनियरिंग वर्क होता है जहाज में, सीट्स रिमूव होती हैं, एक प्रॉपर बेड जैसा बनता है। अगर फॉर एग्जाम्पल हमारे पास अचानक से स्ट्रेचर केस एयरपोर्ट पर आ गया, हम तो उसको एक्सेप्ट कर ही नहीं सकते, तो जैसे इन्होंने बोला कि प्रायर इंटीमेशन इज वेरी इम्पोर्टेंट सर, ये हमने हमने स्ट्रक्चर केस की बात नहीं की, नो आई एम आल्सो एज स्पाइनल कॉर्ड इंजर्ड, यस सर, बट ओनली थिंग इज बिलो द लेवल दे वोंट हैव एनी सेंसेशन, ओके, लाइक द एयरलाइन व्हील चेयर इट्स नॉट कंफर्टेबल फॉर यू, आप अपना ले जा सकते हैं एयरक्राफ्ट तक, प्रोवाइडेड आप इंफॉर्मेशन दे दें कि मैं अपना व्हील चेयर ले जा सकता हूं एयरक्राफ्ट तक और वहां पे हैंड ओवर कर देता हूं, जैसे आपने शेयर किया कि हमारा जो जिनका स्पाइनल कॉर्ड इंजरी है या बाकी जिनका ये हिस्सा काम नहीं करता, वी हैव अ स्पेशल ट्रांसफर कोड ऑल्सो व्हिच इज हेल्पिंग देम टू ट्रांसफर फ्रॉम अ व्हीलचेयर टू अ सीट। लेकिन सच माने सर, मैंने आज तक कभी नहीं देखा है। इफ यू विल आस्क फॉर इट वी विल डेफिनेटली, देयर आर पीपल लाइक वी हैव एन नंबर ऑफ एग्जांपल्स हियर, वी हैव पीपल हु आर नॉट शेयरिंग देयर प्रॉब्लम्स लाइक ओपनली। आई विल शेयर यू अ केस, एक नॉर्मल सा केस, एक नॉर्मल सा व्हीलचेयर केस आई शो यू। जस्ट फ्यू मंथ्स बैक एक पैसेंजर ने बोला कि मेरे पास खाली सर में लगा हुआ है और मैं चल पाता हूं अच्छे से, मैं व्हीलचेयर यूज कर रहा हूं। व्हेन आई शेयर्ड हिज डॉक्यूमेंट्स विद माय कंपनी डॉक्टर, वहां पे उसके सर में प्रॉब्लम निकली व्हिच ड्यू टू व्हिच ही कैन नॉट ट्रैवल बाय एयर, और ट्रस्ट मी 15 मिनट बाद जब मैं बाहर निकला टर्मिनल के एंड ही वाज होल्डिंग हिज हेड लाइक दैट, एंड इवेंचुअली व्हाट आई एंडेड अप कि मैंने उसको फिर अपनी पर्सनल गाड़ी में लिया हॉस्पिटल तक। लाइक इंफॉर्मेशन फ्रॉम योर साइड शुड आल्सो बी देयर, अगर आप हमें ओपनली बोलते हो कि सर वी आर फेसिंग दिस प्रॉब्लम, वी रिक्वायर दीज काइंड ऑफ थिंग्स जो हमें असिस्ट करेगी, वी विल आल्सो बी एबल टू हेल्प यू आउट। जब वहां से इंफॉर्मेशन आधी आ रही है तो हम अकॉर्डिंग उसके चलेंगे सर, बाकी ऑप्शंस मोस्टली जो हमारे में आता है टैक्स नीड व्हीलचेयर, यस, तरह की व्हीलचेयर वी डोंट नो, पैसेंजर को क्या डिसेबिलिटी है वी डोंट नो, अगर स्पेसिफिक हो तो उस तरीके से हम ज्यादा अच्छी तरह से प्रिपेयर खुद रह सकते। वही मैं बोल रहा हूँ कि इसीलिए मैं बोल रहा था कि देयर शुड बी एक्स्ट्रा चांस ना एयर इंडिया की वेबसाइट पे है। हाँ अच्छा, हाँ एयर इंडिया की वेबसाइट, यू कैन गो, इट्स ऑन, दिस इज अ BGC amended फॉर ऑल द, आई विल टॉक अबाउट एयर इंडिया, इट इज देयर। फ्रैंकली बता रहा हूँ, जितना हमने डीप जाने की जरूरत है उतना नहीं जाते,
इसके बाद आई थिंक वी विल गो यस लुक इन टू इट कहां पे थैंक यू सर थैंक यू सर थैंक यू सर प्रोवाइडेड अगेन इस पे स्ट्रेस कर रहा हूं कि प्रोवाइडेड अगर स्पेसिफिक बता दें कि वैक्सीन व्हीलचेयर डिसेबिलिटी या पार्शियली डिसेबिलिटी है या लोकोमोटिव डिसेबिलिटी है जो भी है वो अगर उसमें बता दें तो हमें फिर पता रहता है कि हमें क्या करना है बिल्कुल सर इसमें सर बात यही आती है कि कई जैसे जावेद साहब को एक्सेस है इंटरनेट के ऊपर कई सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको एक्सेस नहीं है जिनको पता भी नहीं है एजेंट को अगर बता देना इसमें एक स्पेशल रिमार्क डाल दीजिए मैं कह रहा हूँ सर अगर एक सेंसिटाइजेशन मतलब एक अवेयरनेस प्रोग्राम रहे जैसे उसमें मुझे लगता है सर उनको पता चले मुझे लगता है सारे जैसे आज मीटिंग ऑर्गेनाइज भी ऐसे कर सकते हैं करेंगे दो तीन महीने के बाद करेंगे सर जो एयरलाइंस की जो वेबसाइट होती है क्या हो सकता है अगर वो फुल्ली एक्सेसिबल होंगे सर क्योंकि अगर एजेंट के पास सर टिकट करते हैं ना सर सर मैं एक इंसिडेंट बनाना चाहता हूँ मेरे गोफर्स एयरलाइन की टिकट निकल तो मैं लेकर मुस्लिम यूनिवर्सिटी में स्टडी कर रहा था तो फिर पेंडेमिक क्या तो गोफर्स ने उनकी टिकट रिफंड था वो किया वापस लेकिन एजेंसी अभी तक नहीं दे रही है तो फिर मैंने केस भी डाला है वहाँ पे तो अभी तक नहीं वो कह रही नहीं आपको एक साल के लिए अगर हो सकता है जो इसकी ऐप्स जो आती है वेबसाइट वो अगर फुली एक्सेसिबल बन जाते सर हम खुद ही फिर से टिकट निकालते नहीं नहीं देखिए सर जो बीच में बिकॉज़ ऑफ पोर्टल है एयरलाइंस के पोर्टल वो तो फुली एक्सेसिबल है वो तो नहीं सर हमें ना टॉक बैक से फोन यूज करना पड़ेगा ये ब्लाइंड के लिए एक्सेसिबल होनी चाहिए ब्लाइंड की बात नहीं दिस इज अ वेरी गुड सजेशन We'll take it and I'll put it to the management. That's very good. Accessibility ki main baat nahi kar raha hu. No, that's right. Very well said. We'll take up the matter and I'll put it down to the management. That's very well said. Thank you so much. Thank you for that. We done with the airlines. Okay, sir, aapki taraf se kuch hai. Namaskar, main airport authority se. Abhi basically humne kuch two three problem jo dekha. Aap logon ko is hamare airport pe jo bhi problem hui abhi tak face kiya उसके लिए मैं और अपने एविएशन टीम तब आपकी तरफ से माफ़ी मांगते अपनी तरफ से माफ़ी मांगते हैं आपके और हम आगे इम्प्रूव करेंगे ये हम आपको एश्योरेंस दे रहे हैं अभी बहुत कॉमन थी प्रॉब्लम सब एयरलाइंस ने बोला कि लिफ्ट खराब होती है लिफ्ट खराब होती है हमारी वो जेन्युइन प्रॉब्लम है उसमें क्या है कि बहुत पुरानी लिफ्ट हो गई है उसके स्पेड करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है तो अब मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि उसको रिप्लेस करें जितना जल्दी हो सके हम नई लिफ्ट लगाने की कोशिश थैंक यू सर क्योंकि ये रिमोट एरिया है और जो लिफ्ट हमारी बहुत पुरानी हो गई है उनके स्पेयर मिलने में बहुत दिक्कत होती है कुछ कंपनी दिवालियाँ हो गई हैं वो एक तो प्रॉब्लम है और जो व्हील चेयर का है सर व्हील चेयर का हमें भी कई बार मैं जब एप्रन कंट्रोल में होता था तो हमें भी कैप्टन की तरफ से मैसेज आता था कि भाई मेरे को दो व्हील चेयर दिए चार व्हील चेयर दिए छः व्हील चेयर दिए तो हम आगे एयरलाइन को कर देते थे कम्युनिकेट कि आपकी फ्लाइट में इतनी व्हील चेयर दिए और जैसे आपने बोला एक हमारा अवेयरनेस प्रोग्राम होना चाहिए मैं उसमें एग्री हूँ जब तक हम आपके साथ घुलेंगे मिलेंगे नहीं आपके करीब नहीं जाएंगे आप हमारे करीब नहीं आएंगे हम दोनों एक दूसरे के साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर नहीं करेंगे हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे मैं आगे हम और इम्प्रूवमेंट करेंगे ये सब बोलते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूँ कातों साहब को जो हमारे सीनियर हैं वो सर अगर दूसरे फ्लोर पर रैंप जाता इंस्टीट्यूट ऑफ लिफ्ट तो उसमें फिर परेशान रहा तो बिजली की जरूरत थी मैं रूम में कम से कम 20-30 बार आया हूँ 40 बार आया हूँ पर आज जब आपकी व्हील चेयर देख के मेरे को प्रॉब्लम लगा कि यहाँ पे भी एक्सेस होना चाहिए बिल्कुल यहाँ पे भी एक्सेस नहीं है सर मैंने एंटर करते ही मैंने नोटिस कर लिया था मैं 50 टाइम आया हूँ पर मैंने 50 टाइम में कभी नोटिस नहीं किया आज आपको देखते ही मैंने नोटिस किया कि होना चाहिए Thank you, Madhai sir. I thank everyone for their suggestions and with regard to what the airlines have informed you, it is whatever they are doing. At a macro level, the major issues may you face and what we have tried to do both something about coordination of the airlines as well as the security aspect. First of all, at the outset, I'd like to request ma'am, both of you, with regard to training of handling autistic passengers or passengers with other problems which are not visible. I require your assistance. I would be inviting other staff also, but I commit my staff for some awareness program. We do have it, but to be very frank with you, it is very general. All right. So, aap dono se aaj discuss separately with you. If you can
अगर आपके पास कोई है उनके ट्रेनर्स और समथिंग आई लाइक टू हैव देम इन हाउस एंड एट लीस्ट फॉर माय स्टाफ एज वेल एज वी आर अथॉरिटी एंड एनीवन हु इज वेल सपोज टू जॉइन यू कैन हैव पीपल जॉइन यू बट आई कमिट माय स्टाफ फर्स्ट इज दैट सेकंड इज विद रिगार्ड टू द साइन लैंग्वेज अगेन आई कैन डेडिकेट 3 to 4 स्टाफ ऑफ माइन at a certain location, but I need someone to train them. I don't have any trainer for it. So again, if you can suggest someone to me, people who are, we have these postings in, postings out, so we might have to keep doing it every year. So, but I can earmark a few people. Now, where these people are going to be placed, I'll come to that. With regard to autistic passengers, my problem kaha aati hai is at the security hold area. Okay? And from our end, I can even the problem is, is we do not know about it. The problem that I understand from all this discussion we had today is with regard to sharing of information. Now, to my staff standing there, that child or that person looks absolutely normal. Unke sath normal passenger ke sath ki tarah hi deal karte hain. And when reactions start coming differently, that is when, you can say, lack of training, lack of awareness, you know, that is where issues start going out of hand. So, first part is the training part. Second part is, as the parents have also shared with you, please be open to explain what the problem is. A moment here, what are people a little reserved and, you know, telling the entire problem. You come to the security hold area, waha par apply checks your ticket before you go in. Aapko lag raha ki bachcha mera akele nahi ja payega. Please tell him there. There's an inspector there, there's an officer there. See, I'm just suggesting. Alright? Telling them there, at least he knows. Once we are able to give them some inputs, after you both help me out with that, at least he will be aware, okay, has to be treated differently, might be looking absolutely normal, but has to be treated differently. Okay? So first part is the information sharing part, first is your training, either say sign language training. With regard to the airport, ma'am, a few things that we have, not ma'am, for all of you, a few things that we have already in place, first is with regard to the blind passengers, we have those markers newly installed. In fact, when you travel the next time, you need to have a look at it to assist you to reach the security hold areas and beyond. We are in a process. There is already a help desk available at the airport departure entry gate. Jahan par staff likha hua hai, there is a man, a person of mine, posted there throughout the day. He is, jitni der flight chal rahi hai, aadmi wahan par hai. We will be formalizing it further. We'll have another counter wherein both the airport authority staff and my staff will be present with an intercom to connect to the airlines. Aap aayenge ki, you know, ye passenger ko ye problem hai, akele travel kar rahe hain, inko airline ki assistance chahiye. You come to that point, from there we'll be calling them in. Aaj ki din mein hai wo, but thoda rudimentary hai. Us aadmi ko wo set pe deta, mere control room, individually call karta hai. To usme time lagta hai. That, but it is present today. In fact, when you're leaving, Ramesh ek baar dikha bhi do sabhi ko. When you're leaving, he'll show you that point. Jahan se passenger andar jaate hai, uske baaye haath pe jahan se staff jaata hai. That is the point. Okay. Next is with regard to wheelchairs. As already Sartaj informed you that it is in the pipeline. Few days back only the airport director had consented to it ki hum bahar ek common jagah rakhenge, wherein all airline wheelchairs are kept on standby over there. So that this delay of getting a wheelchair is not there. Okay, so that is the second part. Now when I come to security, hum log do aspects mein discuss karenge. The point that he raised is very valid, but there is an issue as on date, which I just want to explain to you. Dekhi, airport security, jo CISF ka deployment hai, it starts with the departure entry gate. Okay, it will be your aircraft. Departure entry gate, there is a different agency doing the screening. Right? We are in the process to try to streamline it further. As on date, when we have a person who is coming with a specially able passenger, a person with a prosthetic limb, sir, there is, just to make you aware, there is a exhaustive guideline with regard to that. Okay? First of all, as on date, we have a room in the domestic security hold area. International, it is in process of being created. It's a specific room where, in case we feel there is a need to remove a prosthetic limb or physically examine it, वो room अलग है, किसी passenger के सामने नहीं किया जाएगा। First thing is, वो आज के दिन में domestic security hold area में available है, international में we are in the process to
create that and increase the space of that. So we will have it in both security holding. Earlier, what was the security norms?